योगेश टेक्निकल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए यूज़फुल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये एक ILR है। इसमें सभी वैक्सीन्स को रखा जाता है, पोलियो से लेके BCG, पेंटावेलेंट, रोटावायरस, IPV और मीजल्स। देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर इसका टेम्परेचर मीटर लगा हुआ है दोस्तों, जो हमें टेम्परेचर शो कर रहा है। देखिए दोस्तों, ये लाल लाल सी इसकी लाइन है, ये टेम्परेचर घटता बढ़ता रहता है और इस हरे निशान के बीच में इस टेम्परेचर को होना चाहिए। ये टेम्परेचर सेफ रेंज में दोस्तों। अभी मैं आपको वैक्सीन्स को दिखाता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये रोटा वायरस की वैक्सीन है जो कि सेफ रेंज में है। देखिए इसका VVM बिल्कुल सही है। इस VVM से हमें पता चलता है कि वैक्सीन्स सेफ टेम्परेचर रेंज से बाहर चली गई है। अगर ये सेफ टेम्परेचर रेंज में नहीं रहेगी तो ये VVM इसका ब्लैक रंग का हो जाएगा और इससे हमें ये पता लगेगा कि ये वैक्सीन ख़राब हो चुकी है। ये दोस्तों देखिए, ये TT की वैक्सीन है, टेटनस की। यहाँ पर सभी वैक्सीन रखी हुई हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये ANM का बॉक्स है। ANM अपनी इन्हीं डब्बियों में वैक्सीन लेके वैक्सीन कैरियर के द्वारा साइट पर जाती हैं। ये देखिए दोस्तों, ये IPV का इंजेक्शन है, पोलियो का इंजेक्शन है ये दोस्तों। यहाँ पर सभी वैक्सीन उपलब्ध हैं दोस्तों। ये BCG की वैक्सीन है, नीचे मीजल की वैक्सीन रखी हुई है। यहाँ पर सभी वैक्सीन को ठीक तरीके से रखा हुआ है। मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि वैक्सीन्स का पैटर्न क्या है रखने का। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर वैक्सीन्स कैरियर रखे हुए हैं, इनको ठीक तरीके से लगाया हुआ है। पर्दे भी लगे हुए हैं ताकि सूरज की रोशनी अंदर ना आ सके। स्टेबलाइजर है डीप फ्रीजर के लिए, ये डीप फ्रीजर है। इसमें आइस पैक को जमाया जाता है। ये देखिए आइस पैक्स जमे हुए हैं, बिल्कुल स्मूथ जमे हुए हैं। इसका टेम्परेचर नीचे है, ये -35-40 के लगभग है, जो कि इसका टेम्परेचर है। सभी वैक्सीन सेफ तरीके से रखी हुई है। इसके टेम्परेचर को मैं थोड़ा कम करूँगा क्योंकि सर्दियाँ आ चुकी हैं। अब हमें इतना टेम्परेचर की आवश्यकता नहीं है, इसलिए मैंने इसके टेम्परेचर को सेट कर दिया। दोस्तों, ये कोल्ड चेन में बहुत ही अच्छा मेंटेन किया हुआ है। यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छी तरीके से लगी हुई हैं। आपको मेरा वीडियो कैसे लगा कृपया मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद।